الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَبَارِكْ وَسَلِّمْ وَصَلِّ عَلَيْهِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا وقال الله تعالى في مقام آخر فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه آج 22 جماد الثانی یوم وصال سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بلا فصل امیر المؤمنین افضل البشر بعد الانبیاء اور اس کے علاوہ بہت سارے مناقب جو ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے ان کے لیے جاری ہوئے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان میں رشتہ داریاں بھی ہیں. پہلی رشتہ داری تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سسر مبارک ہیں. سسر اس طرح کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام غم زدہ اور افسردہ تھے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی صاحبزادی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا اور اس کے بعد مہر بھی بھیجا. اور یہی عورت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بعد میں محبوب محبوب صلی اللہ علیہ یعنی محبوبہ بنی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو اللہ رب العزت نے بہت سارے مناقب اور فضائل سے نوازا. دوسری رشتہ داری سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نانا بھی ہیں اور دادا بھی لگتے ہیں. آپ کا شجرہ نسب والد اور والدہ کی طرف سے درجہ ذیل ہے. سیدنا جعفر بن ام فروا بنت قاسم بن محمد بن ابی بکر یعنی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے تھے محمد، محمد کے بیٹے تھے قاسم اور قاسم کی بیٹی تھی ام فروا اور ام فروا کا صاحب بیٹا جو ہے وہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ ہے. اسی طرح سیدنا جعفر صادق بن محمد الباقر بن علی بن زین العابدین بن حسین بن علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ. تو ام فروا کا نکاح جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے پوتے قاسم کی بیٹی ہیں ان کا نکاح جو ہے وہ محمد بن باقر سے ہوا اور ان سے جو صاحبزادہ پیدا ہوا اس کا نام جو ہے وہ امام جعفر صادق رکھا گیا. اسی طرح سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیسری رشتہ داری
सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआलानु और आप अलैहिस्सलाम हम जुल्फ हैं, वो इस तरह ज़ौजा रसूल हज़रत मामूना रदी अल्लाह तआला अन्हा। इनके वालिद का नाम था मैमूना बिनत हारिस और ज़ौजा सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु अस्मा बिनत उमैस। ये अस्मा बिनत उमैस और हज़रत मैमूना बिनत हारिस दोनों वालदा की तरफ से सगी बहनें थी। तो सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु इस एतबार से आप अलैहिस्सलाम के हमजुल भी ठहरे। और इसके अलावा सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने आप अलैहिस्सलाम की ज़ुबान मुबारक से बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल जो हैं वो पाए हैं। उनमें सबसे बड़ी फजीलत ये कि आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैंने दुनिया के अंदर सब लोगों के एहसान का बदला चुका दिया, लेकिन सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु के एहसानात का बदला कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाएंगे। और एक और रिवायत है, इमाम आज़म अबू हनीफा का कौल है, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु तमाम सहाबा से अफजल हैं और नबी करीम सल्लम का फरमान है कि अबू बकर बवजह कसरत सलात और कसरत सयाम तुमसे अफजल नहीं, बल्कि उसकी तबी मोहब्बत की वजह से जो मेरे साथ है वो सबसे ज़्यादा अफजल हैं। यानी कसरत सौम कसरत सलात की वजह से उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फजीलत नहीं दी, बल्कि उनके दिल के अंदर जो इश्क मुस्तफ़ा इश्क मोहम्मद है तबी तौर पर उसकी वजह से वो सब सहाबा से अफजल हैं। और एक और रिवायत के अंदर आता है, हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं चाहता हूँ कि अतराफ व अकनाफ में यानी मक्का के क़ुर्ब व जवार के अंदर लोगों को भेजूँ ताकि वो लोगों को फ़राइज़ व सुनन सिखाएं और उनको तालीम दें। आप अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया जैसे ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने हवारियों को भेजा था। तो किसी अर्ज करने वाले ने अर्ज किया, या रसूल सल्लम आप अबू बकर और उमर को क्यों नहीं भेजते? तो इरशाद फरमाया, मैं इन दोनों से बेनियाज नहीं हूँ, ये दीन के कान और आंखें हैं। और एक जगह पर आप अपने रुफाका के दरमियान पुरवकार और बाअज़मत तरीके से तशरीफ़ फरमाते कि आपने फरमाया, अल्लाह ताला अबू बकर पर रहम फरमाए, उन्होंने अपनी बेटी से मेरी शादी की और उन्होंने दारुल हिजरत में मेरे हमरागे और बिलाल को ग़ुलामी से आज़ादी दिलाई। अब महबूब अलैहिस्सलाम उन पर दुआ कर रहे कि अल्लाह इन पर रहम फरमाए। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है, नबी करीम सल्लम ने इशारा फरमाया कि मेरी उम्मत में अबू बकर और उमर से ज़्यादा अफजल और मुत्तकी और अदल व इंसाफ करने वाला कोई शख्स नहीं है। और एक रिवायत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे जन्नत का वो दरवाज़ा दिखाया जहाँ से मेरी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमाया तो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, काश मैं आपके साथ होता, काश मैं आपके साथ होता और वो दरवाज़ा देखता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रदी अल्लाह तआला की बात सुनकर फरमाया, अबू बकर मेरी उम्मत में सबसे पहले तुम जन्नत में जाओगे, यानी सबसे पहले जो मेरी उम्मत में जन्नत में जाएगा उसका नाम सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला। सैयदना अली मुर्तज़ा रदी अल्लाह तआला से मरवी है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर सैयदना अबू बकर सिद्दीक ना होते तो इस्लाम जाता रहता। कितनी बड़ी फजीलत की बात है कि इस्लाम की शान व शौकत और इस्लाम को इज्जत व वक़ार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह के वास्ते से लोगों को अता फरमाया। और इमाम अहमद ने मुसनद इमाम अहमद में अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत की है, रसूल करीम सल्लम ने फरमाया, जन्नत के परिंदे सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या जन्नत के परिंदे नरम व नाजुक होंगे? रसूल अकरम सल्लम ने फरमाया, बेशक वो खाने में और जायके में इससे भी ज़्यादा नरम व नाजुक होंगे और मुझे कभी उम्मीद है कि उनके खाने वालों में ऐसे सिद्दीक तुम भी शामिल होंगे। और एक और रिवायत महबूब अलैहिस्सलाम से है,
हर अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला नु रावी हैं, नबी करीम सल्लम ने इशारा फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की राह में किसी चीज को जोड़ा खर्च करेगा, किसी चीज का जोड़ा खर्च करेगा तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके जन्नत उससे जन्नत के दरवाजों से आवाज दी जाएगी। तो जो शख्स नमाजी होता है उसे नमाज वाले दरवाजे से पुकारा जाएगा, जो शख्स रोजेदार होगा उसको रोजे वाले दरवाजे से पुकारा जाएगा, जो शख्स जिहाद करने वाला उसको जिहाद वाले दरवाजे से पुकारा जाएगा, तो कोई सदका देने वाला होगा तो उसको सदके वाले दरवाजे से पुकारा जाएगा। तो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने दरियाफ्त किया कि या रसूल सल्लम कोई ऐसा शख्स भी है होगा जिसे तमाम दरवाजों से पुकारा जाएगा। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर मुझे यकीन है वो शख्स तुम हो जिसे तमाम दरवाजों से पुकारा जाएगा। मुसनद इमाम अहमद में इमाम अहमद ने अली रजी अल्लाह का एक कौल नकल फरमाया कि रसूल सल्लम से दरियाफ्त किया गया कि आपके बाद किसे अमीर बनाया जाए। अली रतन फरमाते हैं कि आप अली सलाम से अर्ज किया गया या रसूल सल्लम आपके बाद किसको अमीर बनाया जाए, तो फरमाया कि अबू बकर को, तुम इसे ज़मीन में अमीन और जाहिर और आखरत की जानिब रगबत करने वाला पाओगे। और ये बात आप अली सलातु सलाम की पूरी हुई। जब उनको खलीफा बनाया गया तो बैतुल माल से वजीफा जो मुतय्यन हुआ उससे भी कम करवा दिया और अपनी बेटी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा को मरते वक्त फरमाया कि मुझे इन्हीं कपड़ों के अंदर जिसमें मैं मौजूद हूँ इसको धोकर इन्हीं में कफन दे देना, नए कपड़ों के मुस्तहिक जिंदा लोग हैं। सलमा बिन अकबर रजी अल्लाह तआला से रिवायत कर है हुजूर करीम सल्लम ने फरमाया ऐसा अम्बिया को मुस्तस्ना करके दूसरे इंसानों में सबसे बेहतरीन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है कुछ मुहाजरीन और अंसार ने नबी करीम सल्लम के हुजरे मुबारक के दरवाजे पर खड़े होकर एक दूसरे के फजाइल जिक्र कर रहे थे, यानी एक दूसरे सहाबा के फजाइल बयान करना शुरू किए। तो हुजूर सल्लम ने उनकी आवाज़ सुनी तो आप बाहर तशरीफ लाए और पूछा क्या मामला है। उन्होंने अर्ज किया कि हम फजाइल का जिक्र कर रहे हैं। आपने फरमाया तो फिर अबू बकर पर किसी को तरजीह ना देना क्योंकि दुनिया और आखिरत में वो तुम सबसे बेहतरीन हैं। अबू दर्दा से मरवी है रजी अल्लाह तआला अन्हु के मोहम्मद सल्लम ने मुझसे फरमाया ऐ अबू दर्दा तुम उस शख्स के आगे चल रहे हो जो दुनिया और आखिरत में तुम सबसे बेहतर है, और जो दुनिया और आखिरत में तुमसे बेहतर है अम्बिया और रसूल को छोड़कर अबू बकर से बेहतर किसी आदमी पर दुनिया के अंदर कभी ये सूरह तुलू नहीं हुआ और कभी ये सूरह गुरूब नहीं हुआ। सालिम बिन अब्दुल्ला ने अपने वालिद से रिवायत की है फरमाते हैं रसूल सल्लम ने फरमाया मैंने ख्वाब में देखा है कि दूध जिल्द और गोश्त के दरमियान मेरी रगों में जारी है, फिर इसमें कुछ दूध बच गया जो मैंने अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु को दे दिया। और मुअब्बिरीन ख्वाबों की ताबीर करने वाले बयान करते हैं अगर कोई बंदा ये देखे कि वो ख्वाब में दूध को पी रहा है तो इसकी बिशारत और इसकी ताबीर ये है कि इसको इलम इसको फजल अता करेंगे। तो वो दूध वो इलम और फजल जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने महबूब अली सलातु सलाम को अता किया उसमें से कुछ बचा हुआ इलम और फजल जो है वो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिला। आप अली सलातु सलाम की हदीस है जिसमें आपने फरमाया कि जो कुछ मेरे सीने के अंदर था वो सारा का सारा मैंने सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुंतकिल कर दिया। तो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ये फजाइल हैं जो महबूब अली सलातु सलाम की जुबान मुबारक से जारी हुए। और सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो शख्सियत हैं कि जिनके बारे में सहाबा इकराम जो है उनके भी बड़े यानी उनके वो भी बड़े अच्छे अकवाल उनके हर अली रजी अल्लाह तआला से रिवायत है कि मैं हुजूर सल्लम के पास से शी फरमा था कि अबू बकर सिद्दीक और उमर हाजिर हुए, हुजूर नबी करीम सल्लम ने दोनों को देखते हुए फरमाया ये दोनों अहले जन्नत के ये दोनों अहले जन्नत बूढ़ों और जवानों के सरदार हैं सिवाय अम्बिया अलैहिस्सलाम। और इसी तरह एक रिवायत के अंदर आता है हसन बसी रजी अल्लाह तआला से रिवायत है अली रजी अल्लाह तआला ने शाह फरमाया सरवर दो आलम ने अपनी अलालत के दौरान मैं अबू बकर के दौरान अबू बकर सिद्दीक को इमामत के लिए बुलाया हालांकि उस वक़्त मैं बिल्कुल तंदरुस्त था
और वहां मौजूद था। हुजूर के इस फैसले से हम तमाम सहाबा इकराम समझ गए कि नबी अकरीम सल्लम सिद्दीक को अपना जानशीन मुकर्र कर गए हैं। तो सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु के ये फजाइल जो मैंने अहादीस बयान की हैं, इसमें कोई यानी जाती बात नहीं, किसी आम बंदे की बात नहीं, ये सारी की सारी वो हदीसें हैं जो जुबान मुबारक से सादिर हुई और जिसको नकल करने वाले सहाबा इकराम हैं। और आखिरी जो बात नकल की वह अली रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं मौजूद था, मेरी तंदुरुस्ती के बावजूद महबूब अली सलात वसलाम ने अपने मुसल्ले पर सिद्दीक अकबर को जाने का हुक्म दिया, तो तमाम सहाबा को पता चल गया कि आपके बाद आपका जानशीन सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है इस सच्चे आशिक की मोहब्बत उल्फत हमें भी अता फरमाए, और जो इसको इश्क का कतरा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अता फरमाया था, हमें भी अपने इश्क का कतरा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का कतरा अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।